नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आप लोग में से बहुत सारे लोगों ने CHSL का जो 2017 का रिजल्ट है उसको क्वालिफाई किया है। तो अब आपका क्या है, अब आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा। तो टाइपिंग स्किल बहुत सारे बच्चे तो ये सोच के छोड़ दिए थे कि कब रिजल्ट आएगा कब नहीं आएगा, मतलब कि जो रिजल्ट आया वो अनएक्सपेक्टेड आया, क्योंकि अभी स्टेज खत्म हुआ तुरंत रिजल्ट आ गया। तो जल्दीबाजी में है, क्योंकि उनको लग रहा है कि कब एग्जाम ले लेगा, टाइपिंग का कब एग्जाम ले लेगा, तो जल्दीबाजी में है। तो उनको हेल्प करने के लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ कि टाइपिंग अगर आप कोई कोचिंग नहीं जाते हैं, कोई गांव में रहते हैं, कोई ऐसे प्रदेश में रहते हैं जहाँ पे व्यवस्था नहीं होती है टाइपिंग की। हालांकि टाइपिंग की व्यवस्था के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोई इंस्टीट्यूट जाएँ, आप अपने तरीके से ही टाइपिंग करेंगे, क्योंकि वहाँ पे कोई दिमाग का खेल नहीं होता, वो आपका फिजिकल उंगली का खेल है, वो चेक करता है। तो अपने से कैसे सीखें, कौन से बुक पढ़ें, क्योंकि इसमें बुक भी पढ़ना पड़ता है। आप कहेंगे कि उंगली का खेल है तो पढ़ना क्या पड़ेगा, तो देखिए इसमें कुछ चीज़ें पढ़नी होती है, कुछ लेसन पढ़नी होती है, कुछ चीज़ें याद करनी होती है। क्या चीज़ें याद करनी होती है, कौन सा बुक आपको परचेज करना है, वो मैं बताने वाला हूँ। पहले बेसिक का हम बात कर देते हैं कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो 10 मिनट आपको समय दिया जाएगा और काउंट किया जाएगा 35 वर्ड पर मिनट। वो जो आप गलत करेंगे उसको हटा के 35 वर्ड पर मिनट काउंट किया जाएगा। इंग्लिश में अगर आप हिंदी चूज करते हो तो 30 वर्ड पर मिनट आपका काउंट होगा। 10 मिनट तक आपको टाइपिंग करनी है, ठीक है। अगर हैंडीकैप नहीं है, उनको जो हैंडीकैप है उनको तो शायद 30 मिनट दिया जाता है, तो उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, उनके बारे में डिटेल से हम अलग वीडियो बना देंगे। तो जो जनरल है, यानी कि जनरल बोले तो टाइपिंग तो सभी के लिए एक ही जैसा होगा, जनरल हो या ओबीसी हो, तो उनको 35 वर्ड। और ये चीज़ें आप पे डिपेंड करता है कि आप इंग्लिश चूज करते हैं या हिंदी चूज करते हैं, ठीक है। अगर आप कोई भी चीज़ नहीं चूज किए हैं, बाय डिफॉल्ट आपका क्या हो जाएगा, इंग्लिश हो जाएगा। तो आपको 35 वर्ड पर मिनट वहाँ पे टाइपिंग करनी है, 10 मिनट तक आपको लगातार टाइपिंग करनी है। यहाँ पे हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट। अब बात कर लेते हैं कि जब हम अकेले हैं, हमें कोई सिखाने वाला नहीं है, तो जब कोई सिखाने वाला नहीं होता है तो सबसे पास आपको सिखाने वाला कौन होता है, बुक होता है। तो कौन सा बुक परचेज करनी चाहिए, मैं आपको एक दिखा रहा हूँ बुक। अनुपम नाम की एक बुक है, एकदम से पतली सी एकदम से बुक है, तो आप इसको खरीद सकते हैं। ये बेसिकली टाइपिंग के लिए ही बनाया गया है। टाइपिंग मास्टर, देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों तरह के इसमें आपको लेसन दिख जाएंगे। प्राइस कुछ ज़्यादा नहीं है, 30 रुपया है। इसमें भी आपको 10% का छूट मिल जाएगा, यानी कि 27-28 रुपया में मिल जाएगा। लिखा है इसको किसने, श्रीमती उषा गुप्ता ने, प्रिंसिपल है अनुपम कॉमर्शियल कॉलेज का है। यहाँ पे इस बुक के बारे में हम देख लेते हैं कि क्या क्या यहाँ पे लिखा है। इधर आपको इंग्लिश में दिख जाएगा, इस साइड से अगर आप देखेंगे तो इंग्लिश में दिख जाएगा कि इंग्लिश में कैसे आपको टाइप करनी है। देखिए यहाँ पे इस साइड में इंग्लिश में दिख जाएगा लेसन, और इस साइड से अगर देखेंगे, इस साइड से देखेंगे तो हिंदी में दिख जाएगा कि हिंदी में कैसे आपको टाइप करनी है। तो यानी कि ये जो बुक है वो आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं या इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं, दोनों के लिए है। अगर हिंदी में करते हैं तो इधर से खोलिएगा तो आपको पूरा लेसन इस पेज में हिंदी में ही दिखेंगे। आप देखिएगा तो इसको पलट के देखिएगा तो हिंदी में दिखेंगे, और इधर से आप पलट के खोलिएगा तो इधर से आपको जो लेसन मिलेगा वो इंग्लिश में मिलेगा। देखिए जितना भी अब आपको दिखेगा वो इंग्लिश में ही दिखेगा। अब देखिए इसमें बताया गया है कि पहले दिन से आपको किस तरह से टाइपिंग करनी है। इसमें बेसिकली पूरे तरीके से बताया गया है। देखिए फर्स्ट जो लेसन है, आपको कौन कौन से वर्ड पहले स्टार्ट करनी है टाइप करने के लिए। जो बिगिनर्स हैं उनका देखिए फर्स्ट लेसन है ASDF, इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है। इसमें पूरा लिखा हुआ है कि कैसे आपको प्रैक्टिस करनी है, जो एक टीचर बताता है वो पूरा इसमें लिखा हुआ है। तो आप अगर ये बुक परचेज कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि आप अकेले ही रूम पे बैठ के प्रैक्टिस करके चीज़ें आप कवर कर लेंगे। आप प्रैक्टिस करके ही आप अपना स्पीड 35 से 40 के स्पीड ले आएंगे, ठीक है। इसमें फर्स्ट लेसन में, फिर थर्ड लेसन, सेकंड लेसन में इस तरह से दिया है। उसके बाद धीरे धीरे जो टफनेस लेवल है उसको बढ़ाया है। पहले आपको एक एक शब्द लिखने के लिए बताया, उसके बाद आपको सेंटेंस लिखने के लिए बता रहा है। उसके बाद जैसे ही आप और भी अंदर जाएंगे, देखिए एकदम से पैराग्राफ लिखा हुआ है। तो इसी तरह का पूछा जाता है, इसी तरह का पैटर्न होता है, और उसी तरीके से इस बुक को डिजाइन किया गया है। तो मुझे लगता है कि आप इस बुक को परचेज करेंगे तो आपके लिए फायदा ही होगा, क्योंकि 20-25 रुपया कुछ ज़्यादा पैसा होता नहीं है, और 20-25 आप सिगरेट वगैरह पी लेते हैं। तो ये कहना चाहूँगा कि आप इसको परचेज करें, क्योंकि देखिए कोई भी इंस्टीट्यूट जाएंगे तो आपको यही सिखाएगा, और इंस्टीट्यूट में जाएंगे तो आपको 2 घंटे 1 घंटे वहाँ पे समय देना होता है। उसके बाद आप घर पे ही प्रैक्टिस करेंगे, तो आने जाने में समय आप खराब करते हैं, और अभी टाइम भी आपका कम है। तो मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप ये बुक परचेज कर लीजिए और इसके अकॉर्डिंग आप अपना प्रैक्टिस स्टार्ट कीजिए।
आप बिगिनर्स हैं तो इसके फर्स्ट लेसन से स्टार्ट कीजिए, आपको ये बुक काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो आशा करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए फायदेमंद होगा। आप इस बुक को परचेज करेंगे और अपने टाइपिंग को बूस्ट करेंगे और आपका CHSL या CGL जो भी है, जहां पे भी आपका टाइपिंग की रिक्वायरमेंट है, उसको आसानी से क्लियर करेंगे। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।